ये जंबो साइज़ में लाहौरी मेल है, पुराना टेढ़ी में है और ज़्यादा टेढ़ी नहीं है, थोड़ी हल्की टेढ़ी है, बाकी बहुत हैवी साइज़ में है। और इससे ये सिंगल फीमेल आएगी, कंफर्म फीमेल है, येलो कलर की। पेयर बना के बोलोगे पेयर बना के दे देंगे, एक बार मेल अंडे रखवा चुका है। एक ये रेड की फ़ीमेल है, अगर येलो के साथ रेड का पेयर बनवा के चाहिए तो पेयर बना के दे देंगे। और एक ये सेमी अडल्ट में रेड है। एक साथ चारों चाहिए तो एक साथ चारों दे देंगे, और अलग से चाहिए तो अलग से भी मिल जाएगा। सारे हैवी बूट्स में बेहतरीन क्वालिटी में है, ठीक है।